हाउ डेंटिस्ट कुड क्लीन आवर टीथ। डेंटिस्ट जो रहते हैं हमारे टीथ को कैसे क्लीन करते हैं, किस तरीके से क्लीन किया जाता है। जो है उसको प्लायर से निकाला जाता है। एक छोटा सा प्लायर होता है, प्लायर वो नहीं बोल रहा हूँ जो हमारे घर में यूज होता है, डेंटिस्ट का एक अलग प्लायर रहता है, उससे निकालता है। प्लायर से निकालने के बाद वो टीथ निकलता है बाहर, काफी प्रैक्टिस करने के बाद निकलता है। डेंटिस्ट वाले जो प्लायर रहता है उसके हेल्प से उसको टीथ को लगाया जाता है, एक और नया टीथ ले जाता है, उसको निकाला जाता है। काफी ज्यादा कॉस्टली होता है और टीथ लगाया जाता है। टीथ में फिर वाटर डलाता है, वाटर से फिर अच्छे से क्लीन किया जाता है। वाटर डालने के बाद वाटर जो है उसको वाटर के पाइप से निकाला जाता है। टाइम के बाद वाटर को निकाला जाता है माउथ से। बहुत ही टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है। डॉक्टर काफी ज्यादा टाइम लेता है और काफी ज्यादा फीस भी लेता है इस बात से। फिर उसके बाद ब्रश से क्लीन किया जाता है। अच्छे से क्लीन करने के बाद उसको वापस से टीथ को लगा दिया जाता है, माउथ को क्लोज कर दिया जाता है।